सर्द और खुश्क मौसम की खांसी को अगर चुटकी बजाते ही ठीक कर दूं मैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ना आप लोग। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं नौरीन और आज हम बात करेंगे सर्द और खुश्क मौसम की शदीद खांसी जिसका एक वायरल फैल गया हुआ है और बच्चे और बड़े जो हैं वो इस परेशानी में मुब्तला हैं। आप लोग रोज़ इतनी मेडिसिन लेकर आ रहे हैं, खा रहे हैं, तो इंशाल्लाह ताला ये दो टिप्स जो आज मैं आपको बता रही हूँ इससे खांसी में बहुत जल्द अफाका होगा। इसके लिए आपको चाहिए होंगे अलसी के बीज 2 चम्मच और मलटी का पाउडर 1 चम्मच। 1.5 कप पानी आपने लेना है और उसमें ही आपने दोनों चीज़ें शामिल करके इनको पकाना है। इतना पकाना है कि जो पानी है वो 1 कप रह जाए, मतलब 1.5 कप पानी आप रखेंगे तो वो पककर 1 कप रह जाए। उस 1 कप पानी को आपने सारा दिन में थोड़ा थोड़ा पीना है और उसको शाम तक जो है वो आपने ख़त्म कर देना है। तो आप खुद देखेंगे इंशाल्लाह ताला खांसी से आपको अल्लाह ताला की रहमत के साथ ज़रूर आराम आ जाएगा। दूसरी टिप जो मेरे पास है वो भी बहुत इजी है। शहद आपको चाहिए होगा, शहद 1 चम्मच आपको चाहिए होगा और आधी चम्मच जो है वो आपको चाहिए होगा दालचीनी पाउडर। वो आपने शहद में मिक्स करना है और उसके बाद आपने अव्वल और आखिर एक बार दुरूद शरीफ पढ़कर 21 मरतबा आपने पढ़ना है, सलामन कौलन मिन रब्बे रहीम। और ये पढ़कर आपने उस शहद पे दम करना है और शाम तक उसको थोड़ा थोड़ा सा आपने चाटते रहना है। तो इंशाल्लाह ताला आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतनी ज़्यादा मेडिसिन लाने के बाद भी इतनी जल्दी आराम नहीं आया जितनी जल्दी जो है इंशाल्लाह अल्लाह पाक रहमत करेंगे और आपको खांसी का जो है वो आराम आ जाएगा और आपकी आवाज़ बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की 2 टिप्स शदीद खांसी के लिए जिसका वायरल बहुत तेज़ी से फैला हुआ है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। मुझे मोटिवेट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।